लेट्स सी आज मुझे कौन सी सुपर पावर मिलती है। मुझे छींक आएगी जब भी मुझसे कोई झूठ बोलेगा। इस कोरोना टाइम्स में मैं इतना छींकने लगी तो मेरा क्या ही होएगा। Oh no! बेटा मैं अपने दोस्तों के साथ बाहर जा रही हूँ, लेट आऊंगी। कहाँ जा रहे हो? बस एक किटी पार्टी है, जगह तुम्हें नहीं पता। ठीक है। लेट्स सी कि मम्मी जा कर आ रही है। कॉफी शॉप। मम्मी आप यहाँ क्यों काम कर रही है? पापा अच्छा खासा कमा तो लेते हैं। नहीं बेटा, उनकी जॉब महीनों पहले चली गई है और मैं तब से यहाँ पे काम कर रही हूँ जिससे मैं तुम्हारी फीस भर सकूँ। सॉरी मम्मी, मुझे नहीं पता था। आप मेरी जगह होते तो आप क्या करते?